हाय गाइस, वेलकम टू बेबी एंड मी। मैं आज आपसे कुछ होम रेमेडीज के बारे में बात करने वाली हूँ जिससे हम छोटे बच्चों के सर्दी खांसी में उनका इलाज कर सके। बच्चे जब छोटे रहते हैं, स्पेशली शुरू के 1 ईयर तक बच्चे को सर्दी खांसी का प्रॉब्लम होते रहते हैं। किसी किसी बच्चे को तो इस पीरियड में 7 से 8 बार तक कोल्ड का प्रॉब्लम हो जाते हैं। लेकिन इतनी छोटे बच्चे को अगर आप ज्यादा से ज्यादा एंटीबायोटिक पिलाएंगे तो इससे बच्चे का इम्यून सिस्टम वीक होता जाता है। तो बच्चे के सर्दी खांसी में घरेलू ट्रीटमेंट सबसे अच्छा होता है, क्योंकि इससे बच्चे का इम्यून सिस्टम जो है वो स्ट्रांग होता है। जैसे कि हम बड़ों को भी कभी सर्दी खांसी का हिंट मिलते हैं तो हम क्या करते हैं, घरेलू उपचार ट्राई कर देते हैं। जैसे कि नमक पानी से गार्गिल कर लेते हैं, अदरक वाली चाय पी लेते हैं, हनी, अदरक और तुलसी का पेस्ट चाट लेते हैं। तो इससे क्या होता है कि हमारा जो कोल्ड का प्रॉब्लम शुरू हो रहा था वो शुरू होने से पहले खत्म हो जाते हैं। तो हमें भी यही ट्राई करना है बच्चों के साथ भी। जब भी कभी बच्चों के भी हिंट मिल रहा है कि उसको भी सर्दी खांसी का प्रॉब्लम होने वाले हैं, तो हमें भी तुरंत घर का ट्रीटमेंट चालू कर देना चाहिए, ताकि बच्चे को जो सर्दी खांसी का प्रॉब्लम होने वाले थे वो शुरू होने से पहले खत्म हो जाए। तो आइए चलिए वो सारे होम रेमेडीज के बारे में जानते हैं जिससे हम सर्दी खांसी में बच्चों का इलाज घर पे ही कर सकते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि आइए हमारे साथ जुड़ जाइए, हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल बटन को प्रेस कर दीजिए नए वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए। और वीडियो को एंड तक देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर करना मत भूलिए। तो आइए चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले हम लिक्विड के बारे में बात करेंगे। सर्दी खांसी के टाइम में बच्चे को बहुत ज्यादा से ज्यादा लिक्विड देना चाहिए, क्योंकि लिक्विड क्या करते हैं कि बच्चे के अंदर जो कफ सूख जाते हैं उसको गलने में मदद करते हैं। तो बच्चे जब खांसते हैं या फिर चीखते हैं उसके साथ वो कफ नरम होकर निकल जाते हैं। इस लिक्विड में भी हम 3 टाइप के लिक्विड बच्चे को दे सकते हैं इस टाइम में। पहले नंबर में हम ब्रेस्ट मिल्क को रखते हैं, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क में बहुत ज्यादा मात्रा में एंटीबॉडीज रहते हैं जो बच्चे के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है ऑल टाइप ऑफ जर्म्स एंड वायरस से लड़ने के लिए। इसलिए इस समय में बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क देना बहुत ही जरूरी है। और ब्रेस्ट मिल्क बच्चे को डिहाइड्रेशन से बचाता है, क्योंकि सर्दी खांसी के टाइम में बच्चे को हाइड्रेट रखना बहुत ही जरूरी है और ब्रेस्ट मिल्क बच्चे को हाइड्रेट रखने में बहुत ही मदद करते हैं। तो बच्चे के सर्दी खांसी में ब्रेस्ट मिल्क एक नेचुरल रेमेडी है। दूसरे नंबर में हम फ्रूट जूस को रखते हैं। तो सारे फ्रूट जूस आप इस टाइम में बच्चे को नहीं दे सकते, क्योंकि जिस फ्रूट से बच्चे को सर्दी होने का चांसेस है वो फ्रूट आप नहीं दे सकते। जैसे कि वाटरमेलन नहीं दे सकते, लेमन जूस आप नहीं दे सकते। लेकिन इस समय में गाजर का जूस बहुत ही अच्छा काम करते हैं। गाजर में बहुत ज्यादा मात्रा में एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स एंड विटामिन रहते हैं जो बच्चे के इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। तो बच्चे को आप गाजर का जूस डाइल्यूट फॉर्म में दे सकते हैं। गाजर का जूस आप बनाइए, उसमें थोड़ा वाटर ऐड कीजिए, फिर बच्चे को वो आप दीजिए, तो वो बच्चे के सर्दी खांसी में उसको बहुत ही मदद करेगा। तीसरे नंबर में आप बच्चे को वार्म लिक्विड दे सकते हैं, क्योंकि वार्म लिक्विड बच्चे को चेस्ट कॉन्जेशन से रिलीफ देता है। वार्म लिक्विड में आप बच्चे को लाइट चिकन सूप दे सकते हैं, या फिर एकदम पतला पतला सा खिचड़ी आप बच्चे को दे सकते हो, अगर बच्चा सॉलिड लेना स्टार्ट कर दिया है तो। इसके बाद हम सरसों के तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल के बारे में बात करेंगे। सर्दी खांसी के टाइम में मस्टर्ड ऑयल बहुत ही काम करते हैं, ये हम सबको पता है। तो मैं आज आपको सरसों के तेल की 3 तरीके से यूज करने के टिप्स बताती हूँ जो बच्चे के सर्दी खांसी में बहुत ही मदद करता है। पहले नंबर में आप सरसों के तेल को थोड़ा गर्म कर लीजिए, उसमें 2-3 कली लहसुन को कूट के दे दीजिए और हाफ चम्मच अजवाइन डाल दीजिए। फिर उसको अच्छे से गर्म कीजिए। फिर गर्म करने के बाद आप गैस ऑफ कर दीजिए, फिर उसको ठंडा होने तक वेट कीजिए। फिर तेल को छान के आप बच्चे के ऊपर मालिश कर दीजिए। लेकिन ये मालिश वो वाला मालिश नहीं कि आप जो रोज बच्चे को देते हो। आप इस तेल को बच्चे के बस चेस्ट पे, पीठ पे,
पैर के नीचे और हाथों के ये जगहों पे आप मालिश कर दीजिए और फिर बच्चे को कपड़े पहना दीजिए। ये बच्चे के लिए बहुत ही इफेक्टिव एक रेमेडी है जो सर्दी खांसी के टाइम में बच्चे को अच्छे से रिलीफ देते हैं। दूसरे नंबर में आप एक छोटे से पैन में सरसों के तेल लीजिए, फिर उसमें आधा चम्मच रॉक सॉल्ट यानी कि सेंधा नमक डाल के फिर उसको अच्छे से गर्म कीजिए। फिर उसको ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। जब वो तेल एकदम ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही आप वो बच्चे के ऊपर मालिश करने के लिए लगा सकते हैं। तेल एकदम भी गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो बच्चे का स्किन जल जाएगा। आप वही प्रोसेस से बच्चे के ऊपर मालिश कीजिए। बच्चे के चेस्ट पे, पीठ पे, पैर के नीचे और हाथों के नीचे अच्छे से मालिश करके उसको वार्म कपड़े से मोड़ दीजिए। तो इससे भी बच्चे के अंदर जो कंजेशन हुआ है, फिर जो बॉडी पेन हो रहा है, उससे बच्चे को आराम मिल जाएगा। तीसरे नंबर में आप एक छोटे से पैन में सरसों का तेल लीजिए, फिर उसमें 5-6 तुलसी का पत्ता डाल दीजिए, फिर उसको अच्छे से गर्म कर लीजिए। फिर ये तेल भी जब ठंडा हो जाएगा फिर उसके बाद आप बच्चे को अच्छे से मालिश करके फिर उसको वार्म कपड़े से मोड़ दीजिए। लेकिन आपको ये बात ध्यान में रखना होगा, जब बच्चे को आप मालिश कर रहे हो तुरंत आप एसी मत चलाइए। एसी बंद करके उसको मालिश कीजिए। फिर मालिश हो जाने के आधा घंटा, पौने 1 घंटा के बाद आप एसी ऑन कीजिए। अगर आपके घर में पंखा चल रहे हो, एसी नहीं हो, तो भी आप पंखे को बंद करके बच्चे को अच्छे से मालिश कर दीजिए। फिर उसको कपड़े से मोड़ दीजिए। फिर उसके 15-20 मिनट के बाद ही आप पंखा चलाइए, तो फिर ये अच्छा इफेक्ट देगा। इसके बाद हम अजवाइन और गार्लिक के बारे में बात करते हैं। ये दोनों में हेवी मात्रा में एंटीबैक्टीरियल एंड एंटीवायरल प्रॉपर्टीज रहते हैं जो बच्चे के सर्दी खांसी में उनको रिलीफ देते हैं। आपको क्या करना है, बस 2-3 कली लहसुन लीजिए, 1 चम्मच अजवाइन लीजिए, दोनों को ड्राई रोस्ट कीजिए। फिर उसके बाद जब वो ड्राई रोस्ट हो जाते हैं एक क्लीन क्लॉथ में उसको डाल दीजिए। फिर एक पाउच बना लीजिए और वो पाउच आपको बच्चे के आसपास रखना है, यानी कि एकदम बच्चे के पास नहीं, बस थोड़ी सी दूर रखिए, जिसका स्मेल बस बच्चे तक पहुंचना चाहिए, बच्चे के हाथ में वो आना नहीं चाहिए। तो इसका स्मेल क्या करते हैं कि बच्चे को जो नेजल कॉन्जेशन है या फिर जो प्रॉब्लम उसको हो रहा है उससे रिलीफ देता है। अब हम बात करेंगे टर्मरिक पाउडर यानी कि हल्दी पाउडर के बारे में। इंडियन होम रेमेडीज में टर्मरिक एक बहुत अच्छा मेडिसिन होता है। तो हमें क्या करना है कि बच्चे को जब भी ये सारे प्रॉब्लम हो रहे हैं, हम बस उसके दूध में 1 पिंच हल्दी डाल दीजिए और वो बच्चे को पिला दीजिए। तो इससे क्या होता है कि बच्चे को जो भी बॉडी पेन हो रहा है या फिर जो भी बच्चे को तकलीफ हो रहा है उससे बच्चे को थोड़ा रिलीफ मिल जाते हैं। और बच्चा अगर थोड़ा बड़ा हो गया हो यानी कि 1 साल से थोड़ा ज्यादा हो गया हो तो आप टर्मरिक का पेस्ट भी उसके नाक के नीचे या फिर फोरहेड पे लगा सकते हैं। इससे क्या होता है कि इसमें भी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज रहते हैं, तो बच्चे को ये जो कंजेशन हो रहा है या फिर जो भी प्रॉब्लम हो रहा है उससे उसको रिलीफ मिल जाते हैं। अब हम बात करेंगे मोर एसेंशियल रेमेडीज के बारे में, वो है स्टीम। बच्चे के सर्दी खांसी में स्टीम बहुत ही अच्छा काम करते हैं, सिर्फ बच्चों के लिए नहीं, हम बड़ों के लिए भी। लेकिन हमारे जैसे बच्चे तो स्टीम नहीं ले सकते कि कभी पतीले में पानी उबाल लिए और फिर उसके ऊपर जाके हम सेक ले लेते हैं, बच्चे वो नहीं ले सकते। तो आप क्या कर सकते हैं कि मार्केट में जो 200-250 रुपए में स्टीमर मिलते हैं आप वो खरीद सकते हैं और स्टीमर को आप बाथरूम में ऑन करके दरवाजा बंद कर दीजिए। फिर जब बाथरूम स्टीम से भर जाएगा तो आप वहां बच्चे को ले जाके थोड़ी देर खेलिए, उससे बात कीजिए, तो बच्चे को वो इनटेक हो जाएगा। तो बच्चे का जो कंजेशन हो रहा है उससे बच्चे को रिलीफ मिल जाएगा। आपके बाथरूम में अगर गीजर हो तो आप गीजर को ऑन कर दीजिए। फिर पानी जब गर्म हो जाएगा तो आप शावर को ऑन करके छोड़ दीजिए। फिर जब बाथरूम स्टीम से भर जाएगा तो अब बच्चे को नहलाने से थोड़ी देर पहले बाथरूम में ले जाके थोड़ी देर खेलिए, उसके बाद उसको नहला दीजिए। तो बच्चे के अंदर जो स्टीम जाएगा उससे बच्चे को जो कंजेशन हो रहा है उससे रिलीफ मिल जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं सलाइन ड्रॉप यानी कि नेजल ड्रॉप के बारे में। तो आप सलाइन ड्रॉप घर पे भी बना सकते हो, लेकिन क्या है कि उसका जो रेशियो है वो ठीक होना चाहिए। तो इससे अच्छा है कि आप मार्केट पे जो नेजो क्लियर या फिर हिमालय का जो ब्रेसल एनएस ये मिलता है, तो ये सारा नेजल ड्रॉप आप कोई भी लाके घर पे रख सकते हो
और बच्चे को जब भी नेजल कंजेशन हो रहा है तब आप 2-2 ड्रॉप बस 3-4 घंटे के बाद बाद बच्चे को देते जाइए, तो उसको नेजल कंजेशन से रिलीफ मिल जाएगा। ये थी सारी रेमेडीज के बारे में बातें। आप सिर्फ कुछ नॉर्मल सी बातें इस टाइम में आपको ध्यान में रखनी होगी, वो है कि अगर आपके घर में एसी चलते हो, स्पेशली रात के बारे में बात कर रही हूँ, अगर आप एसी चलाते हो तो जरूर बच्चे को फुल स्लीव्स कपड़ों में ही सुलाइए, उसको सॉक्स पहना दीजिए और एक पतले से कैप पहना दीजिए, तो कि उसका जो सर्दी खांसी का प्रॉब्लम है वो ना बढ़े। बच्चे को अगर बुखार है तो मत नहलाइए, अगर बुखार नहीं है तो आप उसको रोज नहला दीजिए, और अगर बुखार है तो बस उसको स्पंज कर दीजिए वार्म वाटर से। ये सारी बातें अगर आप फॉलो करोगे तो बच्चे को सर्दी खांसी का प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आपको कभी भी हिंट मिल रहे हैं कि बच्चे को सर्दी खांसी का प्रॉब्लम होने वाले हैं, तो आप ये सारी जो रेमेडीज मैंने बताई है वो धीरे धीरे स्टार्ट करना चालू कीजिए, तो बच्चे को सर्दी खांसी का प्रॉब्लम नहीं होगा, बल्कि होने से पहले वो खत्म हो जाएगा। बच्चे का ख्याल रखिए। अगर बहुत ज्यादा बच्चे को सर्दी का प्रॉब्लम हो रहे है, बच्चे को सांस लेने में तकलीफ हो रहे है बहुत ज्यादा, तो आप जरूर डॉक्टर के पास बच्चे को ले जाइए, नहीं तो न्यूमोनिया जैसे बीमारी बच्चे को हो सकते हैं। बच्चे का ख्याल रखिए, ध्यान रखिए उनका। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।